अंदर नीचे वाला पैर ऐसे क्रॉस लेडीज सपोर्ट लगाना है ये वाला ठीक है ऐसे लॉक नहीं करेगा चेयर पे अच्छा कॉर्नर में कॉर्नर में ऐसे जो राइट में बैठेगा उसका राइट पैर आगे जाएगा और लेफ्ट पैर पीछे। जो इसके पीछे बैठेगा उनके लिए ऐसी ग्रिप नहीं है, पैरों को कैसे लॉक करेंगे इसे बोलते हैं क्रॉस टू। आगे वाला पैर आगे वाले क्रॉस टू के नीचे, पीछे वाला पैर पीछे वाले क्रॉस टू। ये बढ़िया है। सेम जो राइट में आएगा उसका राइट लेग आगे और लेफ्ट लेग पीछे। इनसाइड होकर नहीं बैठना है, इसका सारा देखिए नहीं होगा, गिरने के चांस बढ़ जाएंगे। अच्छा बाहर होकर बैठना है, बैठने के बाद चेक करना है। सो गाइस वन मोर टाइम सभी बोलेंगे गंगे मैया की, गंगे मैया की, हेप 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 हेप।